Hello student, this is my third lecture from the chapter non-profitable organization. All right, and in this chapter we will be discussing about the balance sheet, as we had already discussed trading and profit and loss, receipt and payment account, income and expenditure account for the non-profitable organization. Now it's time for balance sheet, so let's start the topic. Balance sheet, you guys had already studied this topic, balance sheet, in the last semester. The thing going to be the same, principles going to be the same, rules going to be the same. Yes, there gonna be only one slight change, and I will be gonna give you the detail about that change in this video. So first of all, balance sheet. What is balance sheet? Balance sheet, the profit and loss account showing the history of the business activity throughout the financial year. The balance sheet show the snapshot of particular date in time, which is comprising of capital equals to asset and liability. A balance sheet is a summary which provide about all the information about the companies, from its assets to its liability and to capital. Alright, and it tell you the financial position of the organization. So the main purpose of creating the balance sheet is we need to know the financial position of the organization, what we have to pay, each and everything. And the balance sheet helps us out in finding the quotient of such type. So balance sheet, as its name talks about balance, in balance sheet always, you guys had already done even, assets, liability and capital, they both are balanced. Alright, asset side will be balanced with liability and capital side. यहाँ पर दो चीज़ें एक साथ रहती हैं, capital and liability, और asset हमेशा क्या रहती है, एक तरफ रहती है. So the same principle in non-profitable organization also, the rules going to be the same. Now let's talk about what is asset, what are the small terminologies used in balance sheet. So first is, assets are what business own. Alright. तो जो जो बिजनेस के पास हैं, जिस जिसका बिजनेस मालिक है, दैट इज द एसेट ऑफ द कंपनी. द एसेट्स आर कैटेगराइज इनटू लॉट मेनी टाइप्स, बट वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट टू, फिक्स एसेट्स एंड करंट एसेट्स. फिक्स एसेट्स हैविंग अ लाइफ स्पैन ऑफ मोर देन वन ईयर, एसेट विच इज बीइंग यूज्ड बाय द कंपनी फॉर मोर देन वन ईयर, इट इज नोन एज फिक्स एसेट. इन दैट कैटेगरी वी कैन गेट मशीन, मोटर्स, बिल्डिंग, लैंड, lot many things. All right, and whereas with the case of current assets, whose lifespan is less than 1 year and which constantly changes, whose value constantly changes, that is known as current assets. And in this, stock of material, jis product ke andar aap business karte hain, that is your stock, and wo aapka kya hota hai, current asset hota hai from the point of view of balance sheet. Debtors, jinko aapne paisa जिन लोगों से आपने पैसा लेना है, तो दीज आर योर डेटर्स, सो ये भी आपके एसेट हैं. नेक्स्ट इज बैंक कैश, तो दीज आर ऑल्सो योर करंट एसेट्स. ऑलराइट, सो नेक्स्ट पॉइंट इज लायबिलिटीज, व्हाट आर ओड बाय द बिजनेस. ओड, यू नीड टू remember one word, that is the owed. Owed means bakaya, dendari. The things which are liable, which the company have to pay to the outside, to the third party, to the stakeholders, that is known as the liability, because that is owed by the company, that is not owned by the company, owed by the company. So in liabilities also we have two options or two categories, mainly current liabilities. All right, and like it has a time span of less than 1 year, and in this we have creditors, bank overdraft, short term loans, short term borrowings. Okay, creditors are those to whom you have to pay. Bank overdraft, if you had borrowed some money from the bank, because bank provide the overdraft facility to their account holders. All right, those who are having a current account, not saving account, I'm talking about current accounts. So the business get the current account and they have overdraft facility, bank provide them out. Short terms loans, if you have taken a loan from somebody, some organization, some institution, a bank, anything. So if your loan is for less than 1 year, that will be categorized into the category of current
current liability. Whereas with the case of long-term liabilities, these are the borrowings or which are taken for more than 1 year. It could be for 5 years, 10 years, 15 years. All right. In that also we have mortgages. All right. Sometimes company mortgages the assets and take the loans, bank loan, long-term borrowings. Lot many examples are there. And I will be providing you the balance sheet, format of balance sheet, in which we will be discussing more in details what are those. All right. So I believe the things are clear to this extent. Now, capital. Capital provided by the owner of the company. Yes, this gonna be the one of the point of change. Whereas with the case of non-profitable organization, in a non-profitable organization, we don't have capital, we have capital fund. Okay, jab hum aage topic mein jayenge, before starting the balance sheet, I will be telling you about what capital fund is. So this thing, capital account or owner's contribution won't be included in non-profitable organization. Ye cheez hat jayegi, baaki sab cheezein wahi rahengi. Instead of capital, we will be using the word, or the new word will be coming, that is capital fund. That is the only one difference between the balance sheet of profitable organization or the organization and non-profitable organization. Okay. The other words are profit, as you all know, increase the capital, drawing, decrease the capital, profit kya hota hai, aapki earning hai. यहाँ पर भी आपकी प्रॉफिट ड्राइंग्स नहीं आएंगी. व्हेयरएज़ विद द केस ऑफ नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन ये दो वर्ड्स भी आपके नहीं आते हैं. रिजर्व्स दैट इज़ आल्सो कमिंग इनटू द नॉन प्रॉफिटेबल और ये भी आएंगे. व्हाई आई एम टेलिंग यू ऑल्सो थिंग इज द स्टूडेंट्स आर कन्फ्यूज विद दिस कि सर कैपिटल क्यों नहीं आया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दीज टू थिंग्स कम बिटवीन ओनली इन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन कंपनीज पार्टनरशिप फर्म्स. ठीक है, बट नॉट इन द केस ऑफ नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस. तो वी नीड टू फाइंड आउट द डिफरेंस बिटवीन ऑल्सो इन अपकमिंग वीडियो आई विल बी टेलिंग यू द डिफरेंस ऑल्सो अबाउट दीज थिंग्स. सो आई बिलीव द थिंग इज क्लियर. वी वॉन्ट बी यूजिंग दीज थ्री वर्ड, वी विल बी यूजिंग ओनली द वर्ड दैट इज रिजर्व. ऑल राइट. सो एज आई टोल्ड यू, इन कंपनी वी डोंट हैव कैपिटल, वी हैव कैपिटल फंड्स. So let me tell you something about the capital fund, what is it and how it's work. It is the beginning of non-trading organization, so there is no capital funds. Jab ek non-trading organization start hoti hai, ek association, ek club start hota hai, to iske paas capital fund nahi hota hai kyunki ye company nahi hai, isme partners, investors nahi hote hain. Aur hamara motive kya hota hai? Our motive is only to provide the service, as I already told you. Therefore, we don't have the investors, therefore we don't have any capital in the beginning. Thus, if the earning any surplus during the year constitute the capital fund at the end of the year, the balance sheet of non-profit organization and business organizations are similar. Agar ek company mein kisi bhi tarike ka surplus nahi hota hai, theek hai, surplus maine jaise aapko bataya kis account se aata hai, that's come from इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. तो वहाँ से जो भी आपका सरप्लस आएगा, अगर वो आता है, इफ़ दैट कम्स, तो आपकी बैलेंस शीट क्या होगी? थोड़ी सी चेंज होगी. अगर सरप्लस नहीं होता है तो आपकी बैलेंस शीट विल बी टोटली दी सिमिलर टू द बैलेंस शीट ऑफ नॉन प्रॉफिटेबल और द प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन. बोथ द एसेट्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन आर रिकॉर्डेड ऑन द राइट साइड एंड द लाइबिलिटीज ऑन द लेफ्ट साइड. ठीक है, तो यहाँ पर भी वही रूल है, द सेम रूल इट हैज़ ऑफ द प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन. एसेट्स एक तरफ रहेंगी, लायबिलिटी विल बी ऑन वन साइड. ठीक है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन डू नॉट यूज द वर्ड कैपिटल, दे यूज द वर्ड दैट इज जनरल फंड, कैपिटल फंड और एक्युमुलेटेड फंड. सो दे थ्री वर्ड्स आर सेम, कैपिटल फंड, general fund, accumulated fund. So if you're gonna get the word what is accumulated fund, then no need to get confused, they both are the same. All right, this is also the same, ek hi matlab hai inka. Therefore, instead of capital, general fund or accumulated fund appears on the balance sheet. Isiliye balance sheet mein non profit organization ki hum kya appear hota hai, word
कैपिटल फंड अपेयर होता है। तो अब मैं आपको एक एग्जैक्ट डेफिनेशन बताता हूँ कैपिटल फंड की होती क्या है। जस्ट अ सेकेंड। यस, कैपिटल फंड इन नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन द कैपिटल फंड आर एक्युमुलेटेड अलॉन्ग विद कैपिटल रिसीव्ड एंड रिसीव्ड दैट आर कैपिटलाइज्ड बाय फर्दर इंक्रीजिंग द सरप्लस और डिक्रीजिंग बाय डेफिसिट ड्यूरिंग द ईयर। लाइक इन नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर इन्वेस्टर्स पैसा नहीं लेके आते, तो यहाँ पर कैपिटल फंड आता है, जो कैपिटलाइजेशन मनी आती है फ्रॉम लॉट मैनी अल्टरनेटिव्स, डोनेशंस आती हैं, सब्सक्रिप्शंस आती हैं, एनुअल चार्जेस के नाम्स पे आता है, तो दैट इज़ लॉट मनी अमाउंट द कैपिटल फंड विच इज़ कमिंग इनटू द कंपनी। उन सारे उस कैपिटल फंड के अंदर हम क्या कर देते हैं, दैट पर्टिकुलर ईयर का जो सरप्लस है उसको ऐड कर देते हैं, तो वो क्या होता जाता है, हमारा कैपिटल फंड बनता जाता है। एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन दिस पीपीटी कि जब कंपनी स्टार्ट होती है और नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट होती है तो उसके पास कोई भी कैपिटल फंड नहीं होता है। जैसे जैसे सरप्लस आता जाता है वैसे वैसे उसका कैपिटल फंड फॉर्मेशन होता है। वैसे ही इन्होंने कहा कि अगर आपके पास लास्ट ईयर कुछ कैपिटल फंड है, यानी लास्ट ईयर में आपके पास कुछ कैपिटल अमाउंट है, इफ़ यू हैव समथिंग, सो दिस ईयर सरप्लस, इफ़ यू हैव अ सरप्लस दैट विल बी एडेड, एंड इफ़ यू हैव एनी डेफिसिट, ठीक है, नुकसान हुआ है, डेफिसिट है, तो डैट विल बी सब्सट्रैक्टेड। और यही क्या करेगा, कैपिटल फंड का फॉर्मेशन देगा। अभी मैं आपको फॉर्मेट दिखाऊंगा, टेबुलेशन इसका टेबल दिखाऊंगा, सो आई बिलीव यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड मोर इजीली। सो लेट्स गो टू द बैलेंस शीट ऑफ नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन। तो इज इट ऑडिबल? तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपनी जो फॉर्मेट है, ऊपर हमेशा लिखा होता है बैलेंस शीट एज ऑन द कंपनी नेम, दैट विल बी सेम। दिस साइड गोइंग्स टू बी योर लाइबिलिटी साइड एंड दिस साइड गोइंग्स टू बी योर एसेट साइड। देखिए एसेट में सब चीज़ें वही हैं, फिक्स एसेट है, ठीक है, फिक्स एसेट में आपका ओपनिंग बैलेंस है, अगर आपने और एसेट परचेज किया उसको ऐड कर देंगे, ठीक है, सेल हुआ है या कुछ ऐसा हुआ है उसको लेस कर देंगे, डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, व्हाट वी डू यूजुअली विद दी एसेट्स। और जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे तो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि फिक्स एसेट के अंदर, सभी फिक्स एसेट के अंदर हम यहाँ पर सही लिखते हैं, लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी को लिखा जाएगा, ठीक है, इन्वेस्टमेंट्स आ जाएंगी एसेट साइड में, गॉट इट। आपका ओपनिंग बैलेंस, इन्वेस्टमेंट्स की डिस्क्रिप्शंस आ जाएंगी आपकी कि आपका क्या बैलेंसेस हैं, करंट एसेट्स आपकी आ जाएंगी ऑफ द ईयर, वो भी यहाँ पर आपके पास प्रोवाइडेड हो जाएंगी एज यू गाइस कैन सी। एंड इन करंट एसेट्स स्टॉक को कैलकुलेशन का तरीका वही रहेगा, ऐड ऑन हुआ है ऐड कर देंगे, कंज्यूम हुआ है स्टॉक, कोई भी टाइप का स्टॉक अगर आपका है तो उसको हम माइनस कर देंगे। सपोज यू हैव अ स्टॉक ऑफ एनी मटेरियल लाइक स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स, आपने और स्टॉक स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स को परचेज़ किया है तो वो ऐड ऑन हो जाएंगे, आपने उनको माइनस कंज्यूम कर लिया है तो माइनस हो जाएंगे। आपके पास कोई मिसलिनियस मटेरियल्स पड़े हैं, छोटे छोटे चीज़ें, ठीक है, तो वो सब चीज़ें जो जो आप इसके अंदर स्टॉक के अंदर कंसीडर कर रहे हैं, दैट वेरीज़ फ्रॉम नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस, तो वो उसको इसी तरीके से वो क्या करेंगे, इसका ओपनिंग बैलेंस क्लोजिंग बैलेंस निकालेंगे। नो नीड टू गेट कन्फ्यूज, ये वही चीज़ें हैं जो हम क्या कर रहे हैं, पहले अकाउंट्स में करते थे, बस यहाँ पर सब चीज़ों को कंप्रेस करके दिखा दिया है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शंस हैं आपके, अक्रूड इनकम है, कैश इन हैंड है, ये सब चीज़ें किस में आएंगी, आपकी एसेट साइड में आएंगी। नाउ कमिंग टू दी लायबिलिटी साइड विच इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट साइड, दैट इज़ दी कैपिटल फंड, जैसे मैंने आपसे कहा। सो इफ़ द कंपनी, इफ़ द नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन हैव अ कैपिटल फंड, अगर उसके पास ओपनिंग बैलेंस है तो वो हम क्या लिखेंगे, उसको ओपनिंग बैलेंस लिख देंगे ऊपर। इस साल का जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट से सरप्लस आया है अगर, तो उसको आप ऐड करेंगे, ठीक है। मेंबर फीस आई है इस साल जितनी भी आई है, यू विल बी एडिंग। एंट्रेंस फीस जो भी है उसको आप ऐड करेंगे, ठीक है। लीगेसीज जो चार्जेस आपके पास आए हैं ये भी आप ऐड ऑन कर लेंगे। और अगर आपका कोई डेफिसिट है उसको आप क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। यू नीड टू रिमेंबर वन थिंग, सरप्लस ऐड होगा, डेफिसिट लेस हो जाएगा, और बाकी सारे चार्जेज जो इस साल के हैं वो सब क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। स्पेसिफिक फंड या डोनेशंस आपने कोई ओपन कर रखी है, किसी पर्टिकुलर काज के लिए आपने फंड यूज़ कर रखे हैं, लाइक यू हैव सम फंड्स आप रन कर रहे हैं डोनेशंस के नाम पे या किसी भी पर्पस के लिए, दैट इज़ फॉर द लॉन्ग पीरियड, आप हर साल कोई स्पोर्ट्स कार्निवल्स करवाते हैं, स्पोर्ट्स इवेंट्स करवाते हैं सोसाइटी में,
तो उसके लिए आपने आपके नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन ने फंड्स बना रखा है, लाइक इफ़ यू हैव आपकी एक ये लाइब्रेरी है एंड एवरी ईयर वी ऑर्गेनाइज वर्कशॉप और वी कैन से वी आर ऑर्गेनाइजिंग अ फेयर फॉर दी लाइब्रेरी फॉर दी बुक्स, बुक फेयर हम करते हैं तो उसके लिए हम फंड्स जनरेट करते हैं। तो इस साल जितना भी पैसा आपके पास आया है उस स्पेसिफिक फंड के नाम पे उसको आप ऐड कर देंगे बिकॉज दीज आर योर लाइबिलिटीज़, वाई ये आपकी एसेट नहीं है। आपको ये पैसा उस पर्टिकुलर फंड में लगाना पड़ेगा, हम ड्रॉट रिलीफ फंड या किसी में भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये पैसा वहाँ पर वहाँ से उस फंड को इन्वेस्ट करके अगर आपके पास कोई पैसा आया है गॉट इट, तो वो इन्वेस्टमेंट को भी आप क्या करेंगे उस इनकम को भी आप ऐड कर देंगे। आपने उस फंड का पैसा कहीं यूज़ किया है, पेड कर दिए अपने एक्सपेंसेस को उस फंड स्पेसिफिक फंड के लिए ऑर्गेनाइज करने में, सो दैट अमाउंट विल बी आल्सो रिड्यूस फ्रॉम हेयर। ठीक है, करंट लाइबिलिटीज़ जो हमारी कन्वेंशनल करंट लाइबिलिटीज़ हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट है, क्रेडिटर्स हैं, ठीक है, सब्सक्रिप्शन इन एडवांस है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, दे विल बी द सेम। ऑलराइट, सो दिस गोइंग्स टू बी द फॉर्मेट ऑफ योर बैलेंस शीट, डोंट यू वरी, मैं आपको बैलेंस शीट का फॉर्मेट अभी आपके व्हाट्सएप पेज पे फॉरवर्ड कर दूंगा। ग्रेट, सो दैट्स ऑल फॉर दिस लेक्चर, सो दैट वॉज ऑल अबाउट बैलेंस शीट।